आप सभी को प्रणाम करती हूँ और बिना किसी औपचारिकता के सीधा अपनी एक कविता प्रस्तुत करती हूँ। जी रही हूँ मैं तो तेरा प्यार पाने के लिए, जी रही हूँ मैं तो तेरा प्यार पाने के लिए, तुम हमेशा सोचते केवल जमाने के लिए। तुमने तो समझा इसे बस ईंट पत्थर का मकान, जिंदगी मैंने लगा दी घर बनाने के लिए। खासियत होती है क्या रिश्तों की ये भी जानिए, दूर जाना भी जरूरी पास आने के लिए। और दर्द भी होता है मुझको जब बुरा तुम बोलते, मुंह छुपा लेती हूँ मैं आंसू छुपाने के लिए। पहले बचपन फिर जवानी फिर बुढ़ापा भी मिले, दौर है ये जिंदगी के बीत जाने के लिए। ताउम्र बस चलते रहना ही नहीं काफ़ी यहाँ, ताउम्र बस चलते रहना ही नहीं काफ़ी यहाँ। महत्वपूर्ण है दिशा मंजिल को पाने के लिए। और जन्म लेते हैं कई तब योनि मानव की मिले, जन्म लेते हैं कई तब योनि मानव की मिले। मत फकत इसको गवाओ धन कमाने के लिए, मत फकत इसको गवाओ धन कमाने के लिए। इच्छा जो है वो सभी रोगों को आमंत्रित करती है, तो मेरी 4 पंक्ति मैंने आज सुबह लिखी कि इच्छाओं का त्याग करो तो जीवन है रंगीन, इच्छाओं का त्याग करो तो जीवन है रंगीन। इच्छाओं का बोझ करे है जीवन को गमगीन, इच्छाओं का त्याग करो। किसी से जीवन में रखोगे तुम जितनी भी आस, टूटेगा उतना ही उस पर से आगे विश्वास, टूटेगा उतना ही उस पर से आगे विश्वास। तुम ही हो मंजिल तुम ही दिशा हो, तुम ही तो हो स्वाधीन। इच्छाओं का बोझ करे है जीवन को गमगीन। और इसी पर 4 पंक्ति जो मैं कहीं ना कहीं अपने एक्सपीरियंस से भी मैंने लिखी है। सुनो कठिन होगी गर राहे मंजिल मिले कमाल, सुनो कठिन होगी गर राहे मंजिल मिले कमाल। इंतजार करते हो किसका तू खुद की बन ढाल, अच्छे काम करो जीवन में हो जाओ तल्लीन। इच्छाओं का बोझ करे है जीवन को गमगीन, इच्छाओं का त्याग करो। थोड़ा ये कविता कहो या इसे कहानी या कुछ छोटी सी एक जैसे मैं अपने विचार आपसे साझा कर रही हूँ, तो क्षमा कीजिएगा अगर आपको बुरा लगे तो। अरे एक प्रतिभाशाली लड़की से प्यार किया है तुमने, उससे शादी की है, उस लड़की को रानी बनाने का ख्वाब था तुम्हारा, प्यार किया था तुमने उसे। क्या सच उस प्यार की भाषा जानते हो तुम? जिस प्यार की तुम दुहाई देते हो, क्या वो खुद को सुरक्षित करने का था? कहाँ इतना आसान है ऐसी लड़की से प्यार करना जो नहीं झुकती पौरुष दंभ के आगे, हाँ नहीं कहती गलत बात पर, झुकती नहीं किसी के आगे भले अपने उसे छोड़ ही क्यों ना दे। सीखा है उसने, सीखा है दुनिया में अकेले रहना, अकेले लड़ना, सबके सामने खड़ा होना, सच को निडरता से कहना। नहीं झुकती उसकी आंखें हर किसी के आगे, नहीं झुकती उसकी आंखें हर किसी के आगे। वो चट्टान है, वो चट्टान है हाँ, मगर उसके सीने में भी एक दिल है। वो झुकती है तो निस्वार्थ प्रेम के आगे। उसे तुम्हारे झूठे और मीठे प्रलोभन नहीं चाहिए, उसे नहीं चाहिए झूठी तारीफ। कर सको तो करो उसकी इज्जत, नहीं तो वो भी नहीं चाहिए। क्या शादी का अर्थ केवल लड़की को अपने हिसाब से चलाना है? केवल कह देने से मैं तेरे साथ हूं, साथ नहीं होता। वो रोकर नहीं बैठती तुम्हारा साथ छूट जाने पर भी, वो रुकती नहीं, वो चलती रहती है। वो रोती है तो केवल उस प्यार को खोने पर जो सच में निस्वार्थ था।
वो झूठी तारीफों से नहीं पिघलती। लाख बुराई करो उसकी, उसे फर्क नहीं पड़ता। उसे विश्वास है तो खुद पर। उसे आजमाना मत कभी भी, क्योंकि जिस दिन उसे पता चला वो तुमसे उतनी दूर हो जाएगी कि तुम समझ भी नहीं पाओगे। साथ तो होगी वो तुम्हारे, पर साथ नहीं होगी। हाँ, वो एक लड़की है। हाँ, वो एक लड़की है। क्या यही उसकी गलती है कि वो एक लड़की है? उस पर अपने विचारों की बंदिश से क्या आप अपना ख्वाब पूरा कर सकोगे? हर दिन उस पर बंदिश विचारों से, हर दिन उस पर आप बंदिश विचारों से रग लगाते हो और उम्मीद करते हो कि वो तुम्हारे साथ खुश रहे। वो रोती है, चिल्लाती है, गिड़गिड़ाती है, मेरे साथ ऐसा मत करो। पर लड़की है जनाब, उसे यह कहकर चुप करवा दिया जाता है, बदलना होगा। जो पति चाहे वैसी बनकर तो देख। पर भूल जाते हैं कुछ लोग। हाँ, भूल जाते हैं कुछ लोग। हाँ, वो बदल तो जाती है। अब उसे कोई उम्मीद नहीं रहती, ना पति से, ना ससुराल से, ना जमाने से। अपनी जिंदगी जैसे तैसे जीने की कोशिश करती है तुम्हारे साथ, जिसने उसके आंसू का आज तक कारण भी नहीं पूछा, और उम्मीद कि तुम उसके साथ खुश रहो। उससे उसकी खुशियां छीन ली, बचपन छीन लिया, और उसे कहते हो मेरे अंदर अच्छाइयां देख। छोड़ देते हो उसे खुद समझने के लिए वो रिश्ते, वो प्यार जो कभी और कहीं था ही नहीं। वो सीख जाती है आंसू पीना, ऊपर से हंसना, ढल जाती है उसी रंग में जिसमें उसे तुम देखना चाहते थे। हाँ, समय लगता है, ऐसा हो भी जाता है। समय लगता है, ऐसा हो भी जाता है। वो वही हो जाती है जो तुम उसे कहते थे, जो तुम उसे चाहते थे। ना उम्मीद, ना कोई शिकायत, ना कोई जिद तुमसे, ना गुस्सा, बस अपनी मस्ती में वो मस्त है। अब ना वो मासूम बचपन जो तुम्हारे और मेरे लिए था। अब कोई उम्मीद नहीं रखना। पर अब हाँ, वो जीने लगती है, वो जीने लगती है, पर तुम अंदर से टूट जाते हो। वो जीने लगती है, तुम अंदर से टूट जाते हो, फिर तोड़ने लगते हो घर की दीवारें, खुद का वजूद। अब वो लड़की नहीं आएगी जिससे तुमने प्यार किया था, और अब तुम बेबस हो वो जिंदगी जीने के लिए जो तुमने कभी चाही नहीं थी। शुक्रिया। और बस अंतिम मेरी 4 पंक्ति, और उसके बाद मैं अपना स्थान लेती हूँ। इसी कविता के संदर्भ में मेरी बस 4 पंक्ति कविता के रूप में छोटी सी। हंसती तो हूँ तुम्हारे साथ, हंसती तो हूँ तुम्हारे साथ, पर शायद खुश नहीं हूँ। जिंदा हूँ तुम्हारे साथ, पर शायद जीती नहीं हूँ। विश्वास तो है तुम पर शायद महफूज नहीं हूँ। चलती हूँ तुम्हारे साथ, पर शायद संग नहीं हूँ। दिखती हूँ तुम्हारे साथ, पर शायद कहीं गुम हूँ। एक राज ही हूँ तुम्हारे साथ, हम राज नहीं हूँ। साथ तो हूँ तुम्हारे, पर साथ नहीं हूँ। बात हूँ तुम्हारी, पर जज्बात नहीं हूँ। तुम्हारी अरदास में हूँ, पर शायद एहसास में नहीं हूँ। हाँ, मैं हूँ तुम्हारे साथ, हाँ मैं हूँ तुम्हारे साथ, पर मैं नहीं हूँ, मैं नहीं हूँ। शुक्रिया। सभी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। मैं निधि सोनीपत से आप सबके बीच एक कविता प्रस्तुत करना चाहूँगी, और मेरी कविता का शीर्षक है रात। कि मैं अक्सर रात से बातें किया करती हूँ, मैं अक्सर रात से बातें किया करती हूँ। इस रात की तन्हाई में अपने वजूद की तलाश किया करती हूँ। कभी डर लगता था उस काले घने अंधेरे से, कभी डर लगता था उस काले घने अंधेरे से। विडंबना तो देखिए जनाब, आज उसी को गले लगा के रोया करती हूँ, आज उसी को गले लगा के रोया करती हूँ। ये रात मुझे बड़ी महफूज लगती है, ये रात मुझे बड़ी महफूज लगती है। किसी का दर्द छुपा कर रखती है तो किसी के राज दबा कर रखती है। सिसकियों को भी समेट लेती है अपने सन्नाटे में, सिसकियों को भी समेट लेती है अपने सन्नाटे में। इसलिए शायद ये रात मुझे अपनी सी लगती है, इसलिए शायद ये रात मुझे अपनी सी लगती है। ये रात नहीं होगी तो चांद कहाँ से होगा, ये रात नहीं होगी तो चांद कहाँ से होगा। चांद नहीं हुआ तो फिर चांदनी का क्या होगा।
यूं तो शायरों की महफिल अधूरी रह जाएगी, यूं तो शायरों की महफिल अधूरी रह जाएगी, अंधेरा जो नहीं हुआ तो अल्फाज सुनने वाला कौन होगा। कविता का आखिरी छंद है कि रोशन जहां तो मुझे भी पसंद है, रोशन जहां तो मुझे भी पसंद है, पर उस जहां की भागदौड़ में सुकून कहीं व्यस्त है। ऐसे शोर में भीतर के सन्नाटे को कैसे सुना जाए, इसलिए मन कहता है चलो रात का इंतजार किया जाए। जी बहुत बहुत शुक्रिया। वो छत का मुंडेरा और एक गरम चाय की प्याली नशे सा काम करती है। वो छत का मुंडेरा और एक गरम चाय की प्याली नशे सा काम करती है। कौतूहल सी नजरों से देखता मुझे ये चांद, कौतूहल सी नजरों से देखता मुझे ये चांद, उफ ये रात मुझे कितनी बेशुमार लगती है, कितनी बेशुमार लगती है। बहुत शुक्रिया जी। डिस्कशंस जब आप अपने ग्रुप्स में बैठते हैं, अपने दोस्तों के बीच में बैठते हैं, तो आप वहाँ से क्या निकालते हैं अपनी कविताओं के लिए, मैंने वो लिखने की कोशिश की है। कविता का शीर्षक है ज़मीर। इस एक शब्द से कैसे मेरी नेगेटिव पोएम जो शुरुआत होगी उसको मैं पॉजिटिविटी में बदलूंगी। गौर फरमाइएगा कि दिलों को जलाने वाले मिले बहुत, दिलों को जलाने वाले मिले बहुत, दिल लगाने वाला मिला ना कोई, जिस्म की तलब से आए सब रूह में उतरा ना कोई। बहुत बहुत शुक्रिया। साथ बैठकर साफ विचारों को व्यक्त किया ना किसी ने, साथ बैठकर साफ विचारों को व्यक्त किया ना किसी ने, बंद दरवाजों के पीछे की योजना बनाने में व्यस्त रहे, झूठ का पर्दा अड़ाकर सच को छिपाने में लगे रहे, ताउम्र निभाने की जरूरत ना समझी किसी ने। बहुत बहुत शुक्रिया। कि पूछो तो कहते हैं कौन एक का बोझ उठाए, पूछो तो कहते हैं कौन एक का बोझ उठाए, जब चारों तरफ हरियाली है तो कौन रोज एक ही घास खाए। यहाँ बहुत बहुत शुक्रिया मैम। कि यहाँ प्यार के बाजार में जिस्म से लेकर वफा बिकती है, यहाँ प्यार के बाजार में जिस्म से लेकर वफा बिकती है, कहाँ इतना वक्त है कि एक से ही दिल लगाएं। कविता का रुख बदलते हुए मैंने लिखा कि मैं सहमी सी रही, मैं सहमी सी रही, एक तरफ खड़ी होकर कांपती सी रही, विश्वास किस पर किया जाए ये सोचती रही, अंदर से जैसे कुछ टूटा, अंदर से जैसे कुछ टूटा, उस अनसुनी आवाज को सुनती रही। अब ज़मीर पर आते हुए मैंने लिखा कि पर मेरा ज़मीर अपनी जगह से नहीं हिला, पर मेरा ज़मीर अपनी जगह से नहीं हिला, मिलेगा कोई मेरे जैसा इसी बात की गवाही देता रहा। तब तक जरा संभल कर चलेंगे, तब तक जरा संभल कर चलेंगे, इस भीड़ से दूर कहीं एकांत में तुम्हारा इंतजार करेंगे। कविता का बहुत बहुत शुक्रिया। कि कविता का आखिरी छंद कुछ इस प्रकार है कि तुम आना इस जन्म मेरा नाम लेकर, तुम आना इस जन्म मेरा नाम लेकर, हम वफा से तुम्हारा दामन भरेंगे, तुम आना अपनी सारी जिंदगी लेकर, अपने दिल में तुम्हें महफूज रखेंगे, महफूज रखेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि आप सब जानते हैं और जानना अति आवश्यक भी है कि हिंदू वर्ष का शुभ आरंभ चैत्र शुक्ल प्रतिपदा माँ भगवती के नवरात्रों के साथ शुरू किया जाता है और हम माँ भगवती के 9 रूपों की बहुत उपासना, बहुत ही उनकी भक्ति बहुत उत्साह और प्रेम के साथ करते हैं। हर तरफ शक्ति, भक्ति, ज्ञान, ऊर्जा, यश, उत्साह और प्रेम का माहौल होता है और इसी के लिए आप सबको मैं बहुत बहुत शुभ मनोकामनाएं और बधाई देती हूँ। और आज सागरनामा के मंच पर पहुंचकर आपको बहुत बहुत धन्यवाद और तहे दिल से आपका नमन करती हूँ सब। मेरे कविता का शीर्षक है हुनर जीने का। व्याकुल हुआ मानव मृग की नाई ढूंढता अपनी कस्तूरी, व्याकुल हुआ मानव मृग की नाई ढूंढता अपनी कस्तूरी, तय न कर पाया अपने ही तन से अपने मन की दूरी। तेरे अंदर भरा हुआ वो अमूल्य खजाना, तेरे अंदर भरा हुआ वो अमूल्य खजाना, ताक कर तो देख भीतर कहीं दूर नहीं है जाना। धन्यवाद। चलो उठकर मिलकर आज मुस्कुराएं, चलो उठकर साथ मिलकर मुस्कुराएं, प्यार भरा सुकून ढूंढ कर ले आएं, ख्वाहिशें तो खत्म होने से रही,
ख्वाहिशें तो खत्म होने से रही, क्यों ना पतझड़ में ही फूल उगाएं। चलो उठो मिलकर मुस्कुराएं, चलो एक प्यार भरा सुकून ढूंढ कर ले आएं। इसका हिसाब रखा उसका हिसाब रखा, इसका हिसाब रखा उसका हिसाब रखा, इस कश्मकश में भुला दिया खुद ही को, इन बेहिसाब श्वासों का हिसाब नहीं रखा। चलो आज श्वासों की ताल से ताल मिलाएं, चलो आज श्वासों की ताल से ताल मिलाएं, अपनी ही ऊर्जा को पुनः अपने अंदर जगाएं। चलो आज मिलकर मुस्कुराएं, आज मिलकर मुस्कुराएं, प्यार भरा सुकून ढूंढ कर ले आएं। सबको सब कुछ नहीं है मिलता, सबको सब कुछ नहीं है मिलता, जिंदगी यूं ही चलती, खेला यूं ही है चलता। बटोर लो खुशियाँ, बटोर लो खुशियाँ, जी लो हर एक क्षण को, बटोर लो खुशियाँ, जी लो हर एक क्षण को। क्यों ढूंढते हो हर एक शय में कमी, क्यों ढूंढते हो हर एक शय में कमी। अरे भाई इस दिव्य आसमां के पास भी तो नहीं है ज़मीं। बटोर लो खुशियाँ, जी लो हर एक क्षण को, क्यों ढूंढते हो हर एक शय में कमी। अरे भाई इस दिव्य आसमां के पास भी तो नहीं है ज़मीं। आज मिलकर खुशियों का व्यापार कराएं, चलो आज मिलकर मुस्कुराएं, प्यार भरा सुकून ढूंढ कर ले आएं। किसी से ना कर शिकवा, किसी से ना कर शिकवा, ना किसी से शिकायत, ये भाग्य का है खेल और किस्मत की है आजमाइश। किसी से ना कर शिकवा, किसी से ना कर शिकायत, ये भाग्य का खेल है, किस्मत की है आजमाइश। आज अपने ही भाग्य पर खुद फिर से इतराएं, चलो आज मिलकर फिर से मुस्कुराएं, प्यार भरा सुकून ढूंढ कर ले आएं। तरकश में हौसलों की, तरकश में हौसलों की कोशिशों के तीर जिंदा रखो, तरकश में हौसलों के कोशिशों के तीर जिंदा रखो। गर हार भी जाओ तो जीने की उम्मीद जिंदा रखो। कौन कहता है छलनी में पानी रुक नहीं सकता, कौन कहता है छलनी में पानी रुक नहीं सकता, लेकिन बर्फ बनाने तक हौसला तो बनाए रखो। कौन कहता है छलनी में पानी रुक नहीं सकता, लेकिन बर्फ बनने तक हौसला तो बनाए रखो। आज अपने ही धैर्य को, आज अपने ही धैर्य को कुछ धीरज दिलाएं, चलो आज मिलकर मुस्कुराएं, प्यार भरा सुकून ढूंढ कर लाएं। जीना यहाँ मरना यहाँ, जीना यहाँ मरना यहाँ, किसने देखा दूसरा जहाँ। जो नहीं मिला वो एक ख्वाब है, जो नहीं मिला एक ख्वाब है, जो मिला वो बहुत बहुत ही लाजवाब है। हर पल हर क्षण उस प्रभु का धन्यवाद शुक्रिया मनाएं, चलो आज फिर से मुस्कुराएं, प्यार भरा सुकून ढूंढ कर ले आएं, प्यार भरा सुकून ढूंढ कर ले आएं। आज मिलकर मुस्कुराएं, ख्वाहिशें तो खत्म होने से रही, क्यों ना पतझड़ में ही फूल उगाएं। कहते हैं सवाल यह नहीं है कि कौन कितनी रफ्तार से चलता है, सवाल यह नहीं है कि कौन कितनी रफ्तार से चलता है, सवाल यह है कि कौन सलीके से चलता है। कदम पर एक इम्तिहान रखती है जिंदगी, तो मेरा कितना ध्यान रखती है। और अंत में एक और दो शब्द, किसी को यूं ना आजमाया कर ए ज़िंदगी, किसी को यूं ना आजमाया कर ए ज़िंदगी, क्योंकि हर शख्स अपनी हद में बेहद लाजवाब होता है। सबसे पहले तो शुक्रिया आप सभी का कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं आप लोगों की इस खूबसूरत शाम का एक हिस्सा बन सकूं। आज के जीवन में मोबाइल एक ख़ास जगह रखता है हमारे घर में, हमारे परिवार में। मुझे लगता है मोबाइल एक मेंबर की तरह है। अगर मोबाइल ना हो तो अधूरा सा लगता है, कुछ लगता है कि कुछ खो गया। अभी 2 महीने पहले मेरा मोबाइल खो गया। मैं कहीं जा रही थी और वो जेब से गिर गया। बस में बड़ी परेशानी हुई और बस में बैठे बैठे मेरी आंखों में पानी आया। मुझे ऐसा लगा कि यार ये क्या हो गया मेरे साथ। तो उस वक्त मैंने कुछ लाइनें लिखी कि कल मेरी जेब से मेरा मोबाइल गिर गया कहीं,
कल मेरी जेब से मेरा मोबाइल गिर गया कहीं, एक पल में लगा मानो सब कुछ खो गया कहीं। कि कल मेरी जेब से मेरा मोबाइल गिर गया कहीं, एक पल में लगा मानो सब कुछ खो गया कहीं। तस्वीरें, कविताएं, बातें, तस्वीरें, कविताएं, बातें, जो वो खोया तो जाना कि इंसान मात्र एक फ़ोन नंबर हो गया है, वो क्या खोया मेरे जीवन से हर शख्स खो गया है। कि वो खोया तो जाना इंसान एक मोबाइल नंबर हो गया है, वो मोबाइल क्या खोया मेरे जीवन का हर शख्स खो गया है। तस्वीरें अब हम छपवाते नहीं, एल्बम अब हम बनवाते नहीं, तस्वीरें अब हम छपवाते नहीं, एल्बम अब हम बनवाते नहीं। सारी यादें चली गई, उन तस्वीरों संग मेरी सारी मुलाकातें चली गई। वो शब्द जो लिखे व्हाट्सएप पे, वो शब्द जो लिखे व्हाट्सएप पे अब कभी नहीं पढ़ पाऊंगी। काश हमने लिखे होते खत, काश हमने लिखे होते खत, तो रखती संभाल कर, जब मन करता पढ़ लेती निकाल कर। कि काश हमने लिखे होते खत, तो रखती संभाल कर, पढ़ लेती जब मन करता निकाल कर। ताउम्र रहते वो मेरे पास, अब कैसे पढ़ूंगी वो प्यारी प्यारी बातें जो की थी तुम्हारे साथ। अब कैसे पढ़ूंगी वो प्यारी प्यारी बातें जो की थी तुम्हारे साथ। वो मोबाइल नहीं मेरी डायरी था, कभी उदासी कभी खुशी तो कभी मेरी शायरी था। वो मोबाइल नहीं मेरी डायरी था, कभी उदासी कभी खुशी तो कभी मेरी शायरी था। मेरे एक अकेलेपन का वो इकलौता सहारा था। अकेली जो घर में थी तो वो इकलौता सहारा था। बहुत प्यार था उसे मुझसे और मुझे उससे, क्योंकि बहुत वक्त हमने एक दूसरे के साथ गुजारा था। अब वो खो गया है, मन मेरा उदास हो गया है। अब वो खो गया है, मन मेरा उदास हो गया है। खुद को खोकर वो मुझे बहुत कुछ सिखा गया है। खुद को खोकर वो मुझे बहुत कुछ सिखा गया है। सच कहूँ कागज की कीमत बता गया है। सच कहूँ कागज की कीमत बता गया है। चलो वो खो गया, दुख है पर अफसोस नहीं। चलो वो खो गया, दुख है अफसोस नहीं, क्योंकि मोबाइल ही तो था, कोई दोस्त नहीं। क्योंकि मोबाइल ही तो था, कोई दोस्त नहीं। पर अब खुद से वादा कर लिया है कि हर चीज लिखूंगी कागज पे। अब खुद से वादा कर लिया है कि हर चीज लिखूंगी कागज पे और समेट लूंगी यादों को। फिर नहीं गुम होने दूंगी कभी तस्वीरों, शब्दों और बातों को। फिर कभी नहीं गुम होने दूंगी तस्वीरों, शब्दों और बातों को। अब कोई बवंडर नहीं होगा, मेरे फोन में एक नाम भी ऐसा नहीं होगा जिसका याद मुझे फोन नंबर नहीं होगा। तो 4 लाइनें पीछे एक व्रत आया, उस पर लिखी। किसी ने मुझसे पूछा तुम व्रत करती हो? मैंने कहा नहीं, मैं व्रत नहीं करती। कहती अरे तो बेटे के लिए व्रत होता है, ये तुम्हें ज़रूर करना चाहिए। तो मेरे मन में 4 लाइन आई कि सारे व्रत तेरे लिए, हे पुरुष कोई व्रत तू भी कर मेरे लिए। कि सारे व्रत तेरे लिए, हे पुरुष कोई व्रत तो तू भी कर मेरे लिए। तू पति है, पुत्र है, पिता है, मैं भी तो बेटी हूँ। मैं भी तो बेटी हूँ, पत्नी हूँ, माता हूँ। अगर तू ताकतवर और मैं कमजोर तो फिर मेरा व्रत क्यों चाहिए तुझे तेरे लिए? अगर मैं कमजोर तू ताकतवर तो मेरे उपवास का कवच क्यों चाहिए तुझे तेरे लिए? सारे व्रत तेरे लिए, ए पुरुष कोई व्रत तू भी तो कर मेरे लिए। एक आखिरी 4 पंक्तियां मैं सुनाना चाहूँगी कि स्त्री का शायद जीवन ही ऐसा होता है कि हम बहुत कुछ सहते रहते हैं, बहुत कुछ सीखते रहते हैं अपने घर से, अपने ससुराल से, अपने जीवन से, आसपास से। कि काश इल्ज़ाम भी कोई गहना होता, काश इल्ज़ाम भी कोई गहना होता, तू पहनाता और मैं समझ जाती। कि काश इल्ज़ाम भी कोई गहना होता, तू पहनाता और मैं समझ जाती। तू हर रोज़ नया ढूंढ कर लाता और मैं हर रोज़ बेहतर से बेहतरीन नजर आती। बहुत बहुत कागज कलम दवात करती हैं उद्धार, कागज कलम दवात करती हैं उद्धार। ज़्यादा ना सताओ, इन पर बढ़ता है भार। पर काटने वाले आसमान में टकटकी लगाए बैठे हैं, पर काटने वाले आसमान में टकटकी लगाए बैठे हैं। परों की संभाल में हम कहाँ धोखा खाए बैठे हैं। जब से बेरुखियों को गले लगाया है, जब से बेरुखियों को गले लगाया है, तब से बेरुखियाँ गमज़दा हैं। जब से बेरुखियों को गले लगाया है, तब से बेरुखियाँ गमज़दा हैं। जब बिलखी बेदर्दियाँ, जब बिलखी बेदर्दियाँ दीवारें गई सहम, जब बिलखी बेदर्दियाँ दीवारें गई सहम।
दया धर्म के जहान में अब किस कोने बची है रहम। काश ये जहान ऐसा ना होता, तो जो होता आ रहा है वैसा ना होता। काश यह जहान ऐसा ना होता, जो होता आ रहा है वैसा ना होता। काश यह कहा होता, वो कहा होता, जो सुना है वो सुनना ना पड़ता। काश ऐसा करते वैसा करते, पर जो भी किया है वैसा ना करते। काश वक्त रहते संभलते, तो जो हुआ है वह ना होता। काश यह काश को इतना ना ढोता। काश यह काश को इतना ना ढोता। जीवन जीने का आधार कुछ और ही होता। मैं जिंदा दिली के नारे लिखता हूँ, जिंदा दिली के नारे लिखता हूँ, आंखों देखे नज़ारे लिखता हूँ। जिंदा दिली के नारे लिखता हूँ, आंखों देखे नज़ारे लिखता हूँ। लगाई बुझाई पर कौन करे यकीन, मैं दर्द सिर्फ हमारे तुम्हारे लिखता हूँ। मैं इसी दर्द को दर्द ने लिखा, लेखनी ने कैसे लिखा है उसके ऊपर एक छोटी सी रचना है। लेखनी ने लिखा दर्द स्याह गूढ़ी स्याही से। लेखनी ने लिखा दर्द स्याह गूढ़ी स्याही से, जुबान ने बयां किया दिल की गहराई से। बड़ा दर्द दिल को लगता है। लेखनी ने लिखा दर्द स्याह गूढ़ी स्याही से, जुबान ने बयां किया दिल की गहराई से। लिखी दर्द ने दर्दे दिल की दास्तान, लिखी दर्द ने दर्दे दिल की दास्तान तन्हाई से। तना दिल को बेदर्दियों ने घेरा बेवफाई से, मतलब परस्तों ने रुलाया जग हसाई से। दोस्तों ने साझा किया दर्द, कोई हमदर्द दोस्त भी मिल जाते हैं। दोस्तों ने साझा किया दर्द दोस्ती की वफाई से। रिश्तेदारों ने बांटा दर्द रिश्ते नाते की गरमाई से। जितनी मतलब तड़प होती है उतना ही दर्द बढ़ता है। रिश्तेदारों ने बांटा दर्द रिश्ते नाते की गरमाई से। उठाया था दो चार हमदर्दों ने, उठाया था दो चार हमदर्दों ने हौसला अफजाई से। दर्द ने दर्द को जीता, दर्द ने दर्द को जीता आशनाई से। दर्द में रोशन हुआ जहां हिम्मत की रोशनाई से। लेखनी ने लिखा दर्द स्याह गूढ़ी स्याही से। तो इसी दर्द पे एक छोटी सी रचना है, अगर इजाज़त हो तो मैम। इसी दर्द पे है। जब मैं दर्द में थी, जब मैं दर्द में थी वो मुस्कराया था, पर वो कहता मैं तुम्हारा सच्चा हमसाया। तुम्हारी हिम्मत तुम्हारा जहान, मुझसे जिंदा हैं तुम्हारे सारे अरमान। तुम मेरी कामयाबी में सौभाग्यशाली हो, तुम मेरी कामयाबी में सौभाग्यशाली हो। मेरे भाग्य के टूटते सितारों में तुम भरती खुशहाली हो। जब मैं दर्द में थी बड़ी दूर खड़ा वो हमसाया था। जब मैं दर्द में थी बड़ी दूर खड़ा वह हमसाया था। ना उसने मुझे गिरते को उठाया था, ना ही प्यार से गले लगाया था। जब मैं दर्द में थी बड़ी दूर खड़ा वह हमसाया था। ना उसने मुझे गिरते को उठाया था, ना ही प्यार से गले लगाया था। वह कैसा सच्चा हमसर, वह कैसा सच्चा हमसफर हमदर्द साया था। जब मैं दर्द में थी वो मुस्कराया था। जब कभी बांटे उससे मैंने अपने दुख दर्द और तन्हाइयाँ, जब कभी बांटे उससे मैंने अपने दुख दर्द और तन्हाइयाँ। व्यंग्य बाणों से छलनी किया उसने मेरा हृदय। उस दिन फूट फूट कर रोई बेहया और बेशर्मियों की सारी मर्यादाएं थी। व्यंग्य बाणों से छलनी किया उसने मेरा हृदय। उस दिन फूट फूट कर रोई बेहया और बेशर्मियों की सारी मर्यादाएं थी। काश इन झूठे आश्वासनों के आडंबर से बाहर निकलकर, काश इन झूठे आश्वासनों के आडंबर से बाहर निकलकर एक बार पाक हृदय से सलाह देते, अपने मजबूत कंधे पर रखे मेरे सिर को,
अपने मजबूत कंधे पर रखे मेरे सिर को, फिर इस जहान में सच्चे प्यार की तलाश में मेरी रूह ऐसे ना भटकती। घर में रहना कोई, निशा मामी अकेली घर पे कब तक रहती सोई। चली घूमने साथ न लेकर कोई सखी सहेली, देखी उसने सजी सजाई सुंदर एक हवेली। आगे सुंदर पीछे सुंदर, सुंदर दाएं बाएं, नीचे सुंदर ऊपर सुंदर, सुंदर सभी दिशाएं। वह थी ऐसी मस्त हो रही, आगे क्या गति होती। टूट न जाते हार कहीं, जो यूं ही बिखर न जाते मोती। टूट गया नौलखा हार जब मामी रानी रोती, वही खड़ी रह गई छोड़कर यूं ही बिखरे मोती। पाकर हाल दूसरे ही दिन चंदा मामा दौड़े आए, कुछ शर्मा कर खड़ी हो गई मामी मुँह लटकाए। चंदा मामा बहुत बोले, बोले क्यों है रोती, दिया लेकर घर से निकले यूं ही बिन ना मोती। तो एक शेर देखिएगा, दो चार मिसरे कह दूं तो पहचान लेंगे लोग। दो चार मिसरे कह दूं तो पहचान लेंगे लोग, मेरी गजल सुनेंगे मुझे जान लेंगे लोग। मेरी गजल सुनेंगे मुझे जान लेंगे लोग। और आप सबसे मुलाकात, तो इसके ऊपर एक मुक्तक दे गया, किसे खबर थी मुलाकात भी हो जाएगी, किसे खबर थी मुलाकात भी हो जाएगी, मिलेंगे और कभी बात भी हो जाएगी। किसे खबर थी मुलाकात भी हो जाएगी, मिलेंगे और कभी बात भी हो जाएगी। बहारें खिलने लगेंगी खिजा के मौसम में, बहारें खिलने लगेंगी खिजा के मौसम में, यूं तपते सहरा में बरसात भी हो जाएगी, यूं तपते सहरा में बरसात भी हो जाएगी। और एक गजल का मतला देखिएगा, तेरा छूना तेरा ना कर दे मुझे, तेरा छूना तेरा ना कर दे मुझे, शहर का मुद्दा ना कर दे मुझे। तेरा छूना तेरा ना कर दे मुझे, शहर का मुद्दा ना कर दे मुझे। और शेर देखिएगा, बात करते रहा करो मुझसे, बात करते रहा करो मुझसे, खामोशी बावला ना कर दे मुझे, खामोशी बावला ना कर दे मुझे। और शेर देखिएगा, मेरी ख्वाहिश है मैं उसके साथ रहूं, मेरी ख्वाहिश है मैं उसके साथ रहूं, मेरी किस्मत जुदा ना कर दे मुझे, मेरी किस्मत जुदा ना कर दे मुझे। और एक गजल के चंद अशआर और देखिएगा, मौजों की जंग है सफीने से, मौजों की जंग है सफीने से, यार पेश आओ अब करीने से। मौजों की जंग है सफीने से, यार पेश आओ अब करीने से। एक तो जुल्फें थी खुली उसकी, एक तो जुल्फें थी खुली उसकी, दूसरा चेहरा तर पसीने से, यार पेश आओ अब करीने से। और शेर देखेगा कि जाम से गम भुलाने की सोची, जाम से गम भुलाने की सोची, और याद आ गई वो पीने से, और याद आ गई वो पीने से। और एक मतलब और एक शेर और देखिए कि तेरी तस्वीर पीछा नहीं छोड़ती, तेरी तस्वीर पीछा नहीं छोड़ती, बात करने का मौका नहीं छोड़ती। तेरी तस्वीर पीछा नहीं छोड़ती, बात करने का मौका नहीं छोड़ती। तू मेरे अंदर समाई है इस कदर, तू मेरे अंदर समाई है इस कदर, सांस आने का रास्ता नहीं छोड़ती, सांस आने का रास्ता नहीं छोड़ती। इश्क के इख्तियार में रहते, इश्क के इख्तियार में रहते, जो तेरे इंतजार में रहते। इश्क के इख्तियार में रहते, जो तेरे इंतजार में रहते। रूबरू देख लेते हम उसको, शेर देखिएगा बतौर खास, रूबरू देख लेते हम उसको, काश हम भी हिसार में रहते, काश हम भी हिसार में रहते। और पवन भाई की फरमाइश है, गजल देखिएगा कि कई मसले अब खड़े हो गए हैं, कई मसले अब खड़े हो गए हैं, सुना है कि बच्चे बड़े हो गए हैं। कई मसले अब खड़े हो गए हैं, सुना है कि बच्चे बड़े हो गए हैं। और शेर देखा कि बुजुर्गों के बर्तन अलग ही मिलेंगे, बुजुर्गों के बर्तन
अलग ही मिलेंगे, अलग उनके देखो घड़े हो गए हैं, कई मसले अब खड़े हो गए हैं। और शेर देखिए के मिला एक कमरा वही उनकी दुनिया, मिला एक कमरा वही उनकी दुनिया, कई साल इसमें पड़े हो गए हैं। सुना है कि बच्चे बड़े हो गए हैं। और आखिरी शेर देखिए कि कभी घर अपना एक गुलशन था सागर, कभी घर अपना एक गुलशन था सागर, उसी घर के कितने धड़े हो गए हैं। सुना है कि बच्चे बड़े हो गए हैं, कई मसले अब खड़े हो गए हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी कविता का टाइटल है तू बदनाम हो जाए। क्या लिखूं कि तू बदनाम हो जाए, तेरी बेवफाई के चर्चे शहर में आम हो जाए। और कहती थी ना तू प्यार बहुत है तुझसे पर जताती नहीं, और कहती थी ना तू प्यार बहुत है तुझसे पर जताती नहीं। आओ आज एक प्याला इस झूठ के नाम हो जाए। क्या लिखूं कि तू बदनाम हो जाए, तेरी बेवफाई के चर्चे शहर में आम हो जाए। भटकता रहूं मैं जंगलों में दर बदर, और पागल करने का इल्ज़ाम तेरे नाम हो जाए। दर्द तूने दिया है तो मरहम भी तेरे ही पास होगा, दर्द तूने दिया है तो मरहम भी तेरे ही पास होगा। करना कुछ ऐसा कि दिल को आराम हो जाए। क्या लिखूं कि तू बदनाम हो जाए, तेरी बेवफाई के चर्चे शहर में आम हो जाए। लिखूं मैं कोई गज़ल तेरी रुसवाई के नाम, लिखूं मैं कोई गज़ल तेरी रुसवाई के नाम, और तेरे ही हाथों से मेरी कहानी का विराम हो जाए। बस एक बार फिर लिख दे वो तुझको मेरी ज़िंदगी की किताब में, बस एक बार फिर लिख दे वो तुझको मेरी ज़िंदगी की किताब में। बस इतना सा खुदा मुझ पे मेहरबान हो जाए। क्या लिखूं कि तू बदनाम हो जाए, तेरी बेवफाई के चर्चे शहर में आम हो जाए। सिया के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए। संध्या वंदन दीप जलाया, राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए। सिया के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए। मिथिला की वह राजकुमारी, जनक सुनैना की वह प्यारी। मिथिला की वह राजकुमारी, जनक सुनैना की वह प्यारी। हर पल देती अग्नि परीक्षा, हर पल देती अग्नि परीक्षा। मिथ्या दोष लगाए, सिया के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए। रोम रोम में है रघुराई, दिन बीते हैं खबर नहीं पाई। रोम रोम में है रघुराई, दिन बीते हैं खबर नहीं पाई। करे समर्पण नित नव तर्पण, करे समर्पण नित नव तर्पण। संगीनी धर्म निभाए,
सिया के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए। बहुत हो चुके छल स्वप्नों के, छूटे धीर अब सब अपनों के। बहुत हो चुके छल स्वप्नों के, छूटे धीर अब सब अपनों के। मात कौशल्या खड़ी निहारे, सुत चार नहीं आए, सिया के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए। प्रेम है अनुपम तात लक्ष्मण का, त्याग तपस्या और अर्पण का। विरहा वेदना व्याकुल भ्राता, एक पल देख ना पाए, सिया के राम नहीं आए, सिया के। सुनी पड़ी है अयोध्या सारी, सुख गई उपवन फुलवारी। सुनी पड़ी है अयोध्या सारी, सुख गई उपवन फुलवारी। करे पादुका शीश पे धारण, वो भ्राता धर्म निभाए, भरत के राम नहीं आए, भरत के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए। दिन तो गुजरा राजकाज में, रहना बीत ना पाए, ये रहना बीत ना पाए। छम छम नीर बहाए, सिया के राम नहीं आए, सिया के राम नहीं आए। साथ गाएंगे दो पंक्तियां। सिया के राम नहीं आए, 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 सिया के राम नहीं आए। ए जिंदगी तू कभी खामोश सी तो कभी मेरे गिटार सी है, ए जिंदगी तू कभी खामोश सी तो कभी मेरे गिटार सी है। तू कभी कांटों का दामन तो कभी मेरे गुलजार सी है, तू कभी कांटों का दामन तो कभी मेरे गुलजार सी है। तू कभी रेत का दरिया, तू कभी रेत का दरिया तो कभी झील में अंगार सी है। तू कभी मेरे गांव सी भोली, तू कभी मेरे गांव सी भोली तो कभी मेरे शहर हिसार सी है। धन्यवाद। एक मुक्तक आपके सामने। न पूछ हस्ती क्या है मेरी इस जमाने से, न पूछ हस्ती क्या है मेरी इस जमाने से। मैं हूं क्या पूछ उस मैं खाने से, मैं हूं क्या पूछ उस मैं खाने से। और ना तीरों से ना तलवारों से डरता हूं मैं, और ना तीरों से ना तलवारों से डरता हूं मैं। मुझे तो डर लगता है उसके हल्के से मुस्कुराने से। धन्यवाद। मुझे तो डर लगता है उसके हल्के से मुस्कुराने से। और जरा सी चिंगारी से जल जाते हैं आसियाने। गौर कीजिएगा निधि मैम। और जरा सी चिंगारी से जल जाते हैं आसियाने। और यूं कभी कभी आग लगती ही नहीं लगाने से, और यूं कभी कभी आग लगती ही नहीं लगाने से।
और आपकी तालियां यहाँ उठेंगी। और राधा गुस्सा हुई होगी और कुछ तो, और राधा गुस्सा हुई होगी आज फिर कुछ तो, और राधा गुस्सा हुई होगी आज फिर कुछ तो, घनश्याम के जरा देर से आने से, घनश्याम के जरा देर से आने से। एक छोटी सी नज़म और। मुफली सी नहीं चल रहा है गुजारा बस, मुफली सी नहीं चल रहा है गुजारा बस, तू दिख जाए वही तो है नजारा बस। लोगों ने ताजमहल देखने जाते हैं लोग, हमारे लिए तो वो दिख जाए तो ताजमहल है हमारा। मुफली सी नहीं चल रहा है गुजारा बस, तू दिख जाए वही तो है नजारा बस। बुरा भला बहुत कहा जमाने ने हमें, बुरा भला बहुत कहा जमाने ने हमें, गनीमत रही पत्थर नहीं मारा बस, गनीमत रही पत्थर नहीं मारा बस। और लाइनें देखना, सौंपता हूं आपको। चेहरे को हथेलियों में लिया बहुत, प्रेम वाले लोग समझते हैं, सागर जी अच्छे से समझते हैं, श्रृंगार को काफी पढ़ा है, सर ने लिखा है। चेहरे को हथेलियों में लिया बहुत, जुल्फों को हाथ से नहीं संवारा बस, जुल्फों को हाथ से नहीं संवारा बस। थोड़ी कमी रह गई है। और हर किसी से जीत जाता था वो, हर किसी से जीत जाता था वो, उससे एक मैं ही नहीं हारा बस, हर किसी से जीत जाता था वो, उससे एक मैं ही नहीं हारा बस। और कब के चले गए वो दुनिया से, कब के चले गए वो दुनिया से, उनके नाम से ही है सहारा बस। और अंतिम दो लाइनें सौंपता हूं आपको। मुंडेरों पर दिए बहुत जलाए समीर, मुंडेरों पर दिए बहुत जलाए समीर, आंगन में एक चांद नहीं उतारा बस, आंगन में एक चांद नहीं उतारा बस। धन्यवाद। यह फूलों से पूछा खुशबू क्या है, फूलों से पूछा खुशबू क्या है, उसने सारा गुलशन महका दिया। फूलों से पूछा खुशबू क्या है, उसने सारा गुलशन महका दिया। चांद से पूछा चांदनी क्या है, उसने अपना नूर आसमान में बिखरा दिया। भंवरों से पूछा आशिकी क्या है, भंवरों से पूछा आशिकी क्या है, तो इतराकर वह फूलों पर मंडरा दिया। पूछा जो परवाने से कि दीवानगी क्या है, तो बड़ी नादानी से उसने शमा पर जलकर दिखा दिया। पूछा अपने दिल से मैंने प्यार किसे तुम कहते हो, धीरे से वो बोला मुझसे प्यार जिंदगी है। जब सांसों से पूछा मैंने जिंदगी क्या है, तो होले से शर्माकर उसने नाम तुम्हारा बता दिया। जब पहली बार मिले हम तुम, जब पहली बार मिले हम तुम, तो मुझे तुम नहीं तुम्हारा शरीर दिखाई दिया था। जब पहली बार मिले हम तुम, तो मुझे तुम नहीं तुम्हारा शरीर दिखाई दिया था। तुम्हारी सौम्यता, तुम्हारी मधुरता से अधिक तुम्हारे सौंदर्य ने मुझे लुभाया था। और इस तरह मेरा हमसफर बनने का तुम्हारा प्रस्ताव मैं ठुकरा ना सका। तुम्हारी भावनाओं से बेखबर हो व्यस्त था मैं अपनी मनमानियों में, तुम्हारे साथ होने को भी मैं तुम पर अपना उपकार समझता। और जब जब तुम्हें फुसलाने में कामयाब होता, तो इतरा जाता अपनी चतुराई पर, इस बात से अनजान कि तुम खोजने लगी थी मेरी ही खुशी में अपनी खुशी भी। भूल गया था मैं कि तुम्हारा प्यार संबल था मेरे वजूद का एक सहायक नदी की तरह। भावनाओं के सागर को तजकर रूप दरिया में डुबकियां लगाने में मैं इतना व्यस्त हो गया कि तुम्हें सुनने, तुम्हें समझने की फुर्सत ही ना रही। और जब कभी तुमने अपने मन का गुबार हल्का करना चाहा, तो ले लिया तुम्हें आगोश में यह कहकर कि चलो फिर कभी बात करते हैं, अभी सोने का वक्त है। सच तो यह है कि सोया ही हूं मैं हमेशा तुम्हारे साथ। सच तो यह है कि सोया ही हूं मैं हमेशा तुम्हारे साथ, काश कभी जागा भी होता।
तुम जो कुछ भी कहती वह तो मैं कभी समझा ही नहीं। तुम जो कुछ भी कहती वह तो मैं कभी समझा ही नहीं। काश मैं वो समझ पाता जो तुमने कभी कहा ही नहीं। और इस तरह जब कभी तुम्हारी शक्ति विचलित हुई और आतुर हुई तुम विद्रोह करने को, तो मेरा तथा कथित पौरुष दरकने लगा। मैं तुम्हें उस प्रेम की दुहाई देने लगा। मैं तुम्हें उस प्रेम की दुहाई देने लगा जो कभी था ही नहीं। अपने झूठे दंभ को बचाने के लिए तुमसे दूर होने की धमकी देना एक सुरक्षित खोल रहा है मेरे लिए हमेशा। जानता हूं कि उस खोल में आना तुम्हारे लिए संभव नहीं है, और उसी खोल में दुबका हुआ बड़ी शर्मिंदगी के साथ आज पूरे होशो हवास में मैं यह घोषणा करता हूं कि मैंने कभी तुमसे प्यार किया ही नहीं। सावन में बिन बूंदों के बादल, सावन में बिन बूंदों के बादल अच्छे नहीं लगते। होश वाले हो जाएं पागल अच्छे नहीं लगते। सावन में बिन बूंदों के बादल अच्छे नहीं लगते। होश वाले हो जाएं पागल अच्छे नहीं लगते। सजनी के लहराते आंचल अच्छे नहीं लगते। साजन बिन चूड़ी कंगन काजल अच्छे नहीं लगते। और अट्टालिकाओं को जाने क्यों हम तुम शान समझ बैठे। अट्टालिकाओं को जाने क्यों हम तुम शान समझ बैठे। बिन संवादों के घर आंगन अच्छे नहीं लगते। कई दिनों से एक सवाल सच में सोने नहीं दे रहा। कई दिनों से एक सवाल सच में सोने नहीं दे रहा एक सवाल। कौन हूं मैं? आखिर कौन हूं मैं? किस्तों में सांस लेती हाड़ मास की भीड़ हूं, या अशांति के जंगल में एक सूखा हुआ नीड़ हूं। नीच हूं, कपटी हूं, या कि स्वार्थ का पुतला हूं। विश्वासों का घोट गला अपनों को ठगने चला हूं। ऐसी भी क्या जीवन शैली दिन बीते ना सांझ ढले। और झूठे आडंबरों के कब से मैं दबा हुआ हूं बोझ तले। अपनी मर्जी से दो बेटी को होता नहीं दहेज है। रोशनी मध्यम नहीं है लेकिन देखने का परहेज है। और वक्त वक्त की बात है ये तो कर्ज में बोटी बोटी है। उन लोगों का क्या करना आंचल से प्यारी रोटी है। और ऐसे जीवन का क्या करना मांस हो पर श्वास ना हो। बढ़ते जाएं मोटर बंगले पर आत्मा का विकास ना हो। करना होगा जतन सभी को सभ्यता का हास ना हो। और मानव तो बस वही है मानव वासना का दास ना हो। और कैसे कर लूं उससे यारी। कैसे कर लूं उससे यारी जिसकी बहन जवान हो। कैसे कर लूं उससे यारी जिसकी बहन जवान हो। हर बहन का सपना होता उसका भाई महान हो। कैसे कर लूं उससे यारी जिसकी बहन जवान हो। हर बहन का सपना होता उसका भाई महान हो। सोचता हूँ मैं ये अक्सर मर गया कि जिंदा हूँ। मैं हूँ ऐसी दुनिया का हिस्सा सोच सोच शर्मिंदा हूँ। दर्द हूँ आंसू हूँ छल कपट या नाश हूँ। मैं हूँ नफरत या की तोहमत या की जिंदा लाश हूँ। और गिर ना जाऊं कहीं अपनी ही नजरों से इसीलिए मौन हूं मैं। समझ नहीं आ रहा कौन हूं मैं।
होगा तू पूरी कायनात का मालिक, जा मैं तुझे खुदा नहीं समझता। होगा तू पूरी कायनात का मालिक, मैं तुझे खुदा नहीं समझता। तू तो मेरे अंदर रहता है दोस्त, मैं तुझे खुद से जुदा नहीं समझता। मंच को प्रणाम। या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। बचपन की मीठी यादें, बचपन की मीठी यादें मैं कैसे भूल जाऊं। बचपन के दिन सुहाने मैं कैसे भूल जाऊं। जिस माटी में घड़ा हूँ उसकी मैं जड़ से जुड़ा हूँ। जिस माटी से घड़ा हूँ उसकी जड़ से मैं जुड़ा हूँ। माटी से जड़ का रिश्ता, माटी से जड़ का रिश्ता मैं कैसे भूल जाऊं। मेरा छोटा सा मदरसा, आंगन का कच्चा रास्ता, रास्ते में नीम पीपल थी उनकी छाया शीतल। पींगे ना झूली हो तो डाली पे झूल लिया करते। डाली पे झूली पींगे मैं कैसे भूल जाऊं। फिर बचपन लड़कियां शरारती होती, लड़के भी होते हैं, लड़कियां भी शरारती होती हैं। हम मिल के सारी छोरी लड़कियां बागों में करती चोरी। कभी तोड़ती थी अम्बियां, कभी तोड़ती निबोरी। चोरी का पकड़ जाना मैं कैसे भूल जाऊं। अंतिम छंद है इसका, अंतिम पंक्तियां है तो बहुत बड़ी कविता ये, लेकिन मैंने 3-4 ही चुन के लाई हूँ। मेरे घर का फैला आंगन, जहाँ जम के बरसा सावन। मेरे घर का फैला आंगन, जहाँ जम के बरसा सावन। आंगन में तुलसी बिड़ला, ध्यान दीजिएगा हर घर में तुलसी का बिड़ला होता था। आंगन में तुलसी बिड़ला मोह लेता था मेरा मन। वो गुलगुले सुहाली, वो गुलगुले सुहाली मैं कैसे भूल जाऊं। बचपन की मीठी यादें मैं कैसे भूल जाऊं। ये मेरे बचपन की कुछ बातें मैंने आपसे साझा की हैं। अब आजकल क्या है, कवि जो है वो मन की बात कहता है, आखिर देखी कम कहता है। लेकिन मैंने भी कुछ पंक्तियाँ लिखी हैं। तुम कहते कागज की लेखी, तुम कहते कागज की लेखी, मैं कहती आँखन की देखी। मैंने बिन मौसम को रंग बदलते देखा है। तुम कहते कागज की लेखी, मैं कहती आँखन की देखी। मैंने बिन मौसम को रंग बदलते देखा है। कैसे देखा है? पीत पात झड़ गए सूख कर, पीले पत्ते पीत पात झड़ गए सूख कर, बने बिछौना धरती का। पतझड़ में तब अकस्मात मधुमास को खिलते देखा है। तुम कहते कागज की लेखी, मैं कहती आँखन की देखी।
मैंने बिन मौसम को रंग बदलते देखा है। अब आज के संदर्भ में राजनीति में उच्च पद की खातिर, राजनीति में कुर्सी की खातिर शतरंज का अजब खेल देखा। पद लोलुप नेता को अपने वचनों से पलटते देखा है। तुम कहते कागज की लेखी, मैं कहती आँखें की देखी। मैंने बिन मौसम को रंग बदलते देखा है। अब बात देखिए क्या हो रहा है। धरा बनी शमशान भयानक, यूक्रेन और रूस के संदर्भ में मैं ये दो पंक्तियाँ जोड़ रही हूँ। धरा बनी शमशान भयानक, जीवन की कोई आस नहीं। लाशों के अंबारों में भी जीवन को पलते देखा है। तुम कहते कागज की लेखी, मैं कहती आँखन की देखी। मैंने बिन मौसम को रंग बदलते देखा है। मुझे छोड़ी अकेला, मुझे छोड़ी अकेला, कहाँ तुम चली गई। मुझे छोड़ी अकेला, कहाँ तुम चली गई। वह कौन दिशा और देश, कैसे भेजूंगी संदेश, क्यों मुख मोड़ चली। मुझे छोड़ अकेला, कहाँ तुम चली गई। नया पथ बिल्कुल अनजान, पहन कर सुंदर लाल परिधान, लिए अधरों पर ये मुस्कान, कहाँ तुम चली गई, कहाँ तुम चली गई। नियति का खेल क्रूर, सदा के लिया किया हमसे दूर। मिलेंगे कहीं पे हम भी जरूर, भले संग नहीं रहे। कहाँ तुम चली गई, कहाँ तुम चली गई। तो आइए अंत में गज़ल की सिर्फ 2-4 पंक्तियाँ आपके साथ साझा करूँगी। चलो चिराग जलाएं, बहुत अंधेरा है। एक चिराग जलाएं, बहुत अंधेरा है। बड़ी मुद्दत के बाद बस्ती में मैं आया हूँ। बड़ी मुद्दत के बाद बस्ती में मैं आया हूँ। कैसे घर जाऊँगा अपने, बहुत अंधेरा है। एक चिराग जलाओ, बहुत अंधेरा है। न गर्भ में मरवा के, मन गर्भ में मरवा के, जन्म लेन ते मत रोके। बहुत घना दुख पावेगी री माँ, अपनी बेटी ने खो के। मन गर्भ में मरवा के, जन्म लेन ते मत रोके। बहुत घना पछतावेगी री माँ, अपनी बेटी ने खो के। धन दौलत की चाना को ना, सोना चांदी मांगू ना। और जिस पर रखेगी रह लूंगी, मैं लटारी मांगू ना। बाप के बेटी एक गुदर लपेटी, तिल तागड़ी मांगू ना। करूंगी धंधा सारे घर का, मानो कर चाकर मांगू ना। रुखी सुखी
खा लूँगी रे माँ, रूखे सूखे खा लूँगी रे माँ, रात गुजारूं सुख तैसो के, बहुत घना दुख पावेगी रे माँ, अपनी बेटी ने खो के। जिसे भी घर में ब्यावेगी री माँ, खुशी खुशी में रह लूँगी, सुख दुख अपने सारे री माँ मैं सासरे में सह लूँगी। छाती गैला लावेगी जिब मन की सारी कह लूँगी, जापे में बॉबी के री माँ, भैया ते भी फैलूंगी। भतीजे की बरियां किसने बुलाऊं, सबर न आवेगा रोके, बहुत घना पछतावेगी री माँ, अपनी बेटी ने खो के। मन गर्भ में मरवा के, जन्म लेन ते मत रोके, बहुत घना पछतावेगी री माँ, अपनी बेटी ने। और उसके बाद बाकी रचनाएं करती हूँ कि हुनर की जान होती है बजती हुई ताली, हुनर की जान होती है बजती हुई ताली। मुझे गाना होना नहीं आता। हुनर की जान होती है बजती हुई ताली, कलम की आन होती है बजती हुई ताली। कीजिए वंदन दोनों हाथ खोल कर, माँ शारदे का मान है बजती हुई ताली, माँ शारदे का मान है बजती हुई ताली। बस इस रचना को मैं भी आगे नहीं कहूँगी, ये सिर्फ एक रिक्वेस्ट थी मेरी। बहुत अच्छा। हाँ जी। और यहाँ बैठे हैं वो, मैं उनका नाम नहीं ले रही। एक दोस्त ने एक दिन हमसे कहा कि अच्छा है कि तुम उदास हो। मैं उदास थी। उन्होंने कहा अच्छा है कि तुम उदास हो, सुना है कि कवि मन जब उदास होता है तो कुछ अच्छा लिखता है, कि सुना है कि कवि मन जब उदास होता है तो अच्छा लिखता है। सच कहना दोस्त, क्या मैं खुश होती तो कुछ बेहतर न लिखती। सच कहना दोस्त, क्या मेरा मन खुश होता तो कुछ बेहतर न लिखता। सच कहना दोस्त, यदि मन खुश होता तो क्या ज़्यादा बेहतर नहीं लिखता। दर्द से भरा दिल तो खारे सागर सा होता है, दर्द से भरा दिल तो खारे सागर सा होता है। खुशियाँ होती इसमें तो क्या ये इंद्रधनुष के रंग न बिखेरता, खुशियाँ होती इसमें तो क्या ये इंद्रधनुष के रंग न बिखेरता। और अब मैं अपनी रचना प्रस्तुत करती हूँ। एक्चुअली आज मेरा गला खराब है, मेरा गाने का मन है, तो आप लोग मजाक तो नहीं उड़ाएंगे? ठीक है, घर में ही बैठे हैं, राइट? उड़ाने को तो गुलाल है, मजाक थोड़ा। मैं तुमसे कहूँगी मेरा दिल न तोड़ो, मैं तुमसे कहूँगी मेरा दिल न तोड़ो। चलना ही संग जब मुँह को न मोड़ो, चलना ही संग जब मुँह को न मोड़ो। देना बनवास देना बनवास ही तो धनुष को न तोड़ो, देना बनवास ही तो धनुष को न तोड़ो। मानव हो मानवता को न छोड़ो, मानव, क्योंकि कभी कभी हम भगवान बना देते हैं और उनसे हर वो काम करवा लेते हैं जो कि इंसान होने के नाते नहीं होना चाहिए। मानव हो मानवता को न छोड़ो। ये हर युग में नारी की पीड़ा रही है। कठिन रहा गुजर है, कटीली डगर है, कठिन रहा गुजर है, कटीली डगर है। बना भीष्म कांटों पर तड़पता न छोड़ो, बना भीष्म कांटों पर
तड़पता न छोड़ो, मैं तुमसे कहूँगी मेरा दिल न तोड़ो। अगली पंक्तियाँ हैं। गरीबी की गीली चादर में लिपटी, मतलब देखिए महारानी थी तब भी नारी के साथ यही होता है, चाहे द्रौपदी हो चाहे सीता हो, और गरीब है तब भी यही होता है उसके साथ कि गरीबी की गीली चादर में लिपटी, गरीबी की गीली चादर में लिपटी, उस मासूम की असमत का शीशा न तोड़ो, उस मासूम की असमत का शीशा न तोड़ो, मैं तुमसे कहूँगी मेरा दिल न तोड़ो, चलना ही संग जब मुँह को न मोड़ो। अब आगे कुछ दो पंक्तियाँ कि गुजर रही है जब तक जिंदा हैं, शब्दों को जब आगे पीछे कर दिया जाता है तो उसके अर्थ भी अलग अलग हो जाते हैं कि गुजर रही है जब तक जिंदा हैं, और जब जिंदा नहीं रहे तो गुजर जाएंगे, और जब जिंदा नहीं रहे तो गुजर जाएंगे। और 4 पंक्तियाँ कि अपना गम ही दे जा एहसान होगा तेरा, अपना गम ही दे जा एहसान होगा तेरा, जिंदगी भर मेरा दिल गुलाम होगा तेरा, जिंदगी भर मेरा दिल गुलाम होगा तेरा, कि जाते हुए तुझे रोकूं किस हक से मैं, कि जाते हुए तुझे रोकूं किस हक से मैं, कि तेरे बगैर मरना भी हराम होगा मेरा, कि तेरे बगैर मरना भी हराम होगा मेरा। धन्यवाद, शुक्रिया, नवाजी। सभी को नमस्कार करती हूँ और मुझे इस काबिल समझा कि भाई आप लोगों के सामने कुछ पढ़ पाऊँ तो मेरा सौभाग्य। आज बेटियों का दिन है तो मैं बेटियों के लिए थोड़ा कुछ सुनाना चाहूँगी। बेटियों ने जब खुद की पहचान बनाने की है ठानी, मेहनत कर खुद को साबित करके ही हैं वो मानी, सारा संसार आज तुम्हें देखकर मंत्रमुग्ध है जो, तुम्हारी कामयाबी का अब जश्न मना रहे हैं जो, रोकते थे तुम्हें कि तुम हो नाजुक और कमज़ोर, हमारे घर की बेटी हो पर जाना है तुम्हें कहीं और, कौन तुम्हें अपनाएगा जो तुम बाहर जाओगी, ताने मार मार कर ये दुनिया हमें समझाएगी, लेकिन तुमने अब अपनी जो पहचान बना ली है, लगता है अब सबको बेटी मेरी भाग्यशाली है। कामयाबी मिलते ही सब गिले शिकवे मिट जाते हैं, अपनी बेटियों के लिए सपने फिर सजाए जाते हैं। साक्षी, सिंधु और दीपा ने राह सभी की खोली है, कितनी ही बेटियां अब इनके जैसे बनने वाली हैं। उड़ने दो मत रोको, इन्हें हौसलों के पंख दे दो, नाम करें ये ऊंचा सबका, ये आशीर्वाद इन्हें दे दो, अगली सदी का करें नेतृत्व, ऐसा सम्मान इन्हें दे दो, सभी जगह छा जाएं, इतना अधिकार इन्हें दे दो, जिद करो और दुनिया बदलो, कि समझ जिसे भी आई है उसने ही दुनिया में अपनी एक अलग पहचान बनाई है। मेहनत से अपनी किस्मत को जब इसने चमकाया है, सारी दुनिया में अपनी जीत का परचम लहराया है। दूसरा एक पढ़ना चाहूँगी मैं, जो अपना चाइना पे एक हुआ था, उस वक्त मैंने लिखा था, अटैक हुआ था जो सरहद के रखवालों के लिए, माँ के मन की बात। काले गहरे बादलों ने आसमान पर डेरा डाला है, हिफाजत में अपनी बरसाती सदा साथ रखना, पलक झपकते ही तड़ित अपना रोष दिखाएगी, खुली आँख से सोना मगर उस पर नज़र सदा रखना, गहरे घने कानन जहरीले नागफन फैलाए बैठे हैं, आहट पर उनकी चौकन्ने तुम अपने कान सदा रखना, उठे जो हाथ दुश्मन के माँ भारत की आन पर, काटने को उनको बाजुओं में ताकत सदा रखना, हिफाजत वतन की करने में आएंगी बाधाएं बहुत, हिमालय से अडिग तुम अपने हौसले सदा रखना, मन जब भी विचलित होने लगे, थकने लगे कदम तुम्हारे, याद करना माँ को और दुआएं उसकी अपनी सदा साथ रखना। धन्यवाद। आप सबका शीर्षक है शक्ति।
एक उड़ान है, एक अरमान है, एक सपना है, एक ऊर्जा है। शक्ति अगर अर्थहीन है तो वह आर्तनाद है, व्यथा है, गर्जना है, वर्जना है। शक्ति अगर अर्थपूर्ण है, देखो आज शक्ति का दिन है और शक्ति का सिंबल एक स्त्री भी होती है। नारी अगर हम कहें ना अरी, जिसका कोई दुश्मन नहीं, वह है नारी। त्याग और समर्पण से उसको देखा जाता है। एक और बात है शक्ति, जो कि अगर हम ये कहें कि पूरा संसार ईश्वर के लिए एक उसकी संतति है, तो अगर एज होल हम उसको देखेंगे तो हम कहेंगे कि शक्ति का उपयोग यदि सही ढंग से किया जाए तो वो बड़े नए आयामों को स्थापित करती है, और यदि उसका इस्तेमाल गलत ढंग से किया जाए तो वो विनाश कर देती है। तो इस कल्पना के साथ मैंने इसे लिखा है। शक्ति यदि अर्थहीन है तो वह आर्तनाद है, व्यथा है, गर्जना है, वर्जना है। और शक्ति यदि अर्थपूर्ण है तो वह आशीर्वाद है, गीता का ज्ञान है, चैतन्य का विज्ञान है, प्रेरणा है, दिशाहीन की दिशा है, अंधकार के लिए रोशनी है, बधिरों का नाद है और मूकता की आवाज़ है, मुक्ता की आवाज़ है। एक छोटी सी रचना विस्मरण, इसका शीर्षक है। वक्त बहुत हुआ गंगा की पावन धारा को मैला करते करते, अब उसे कुछ निर्मल होने दो। मानवता के इस कल्प वृक्ष पर विष की गंध अब बहुत हो चुकी, अब जीवन पर अमर बेल को फूटने दो, अमर बेल को खिलने दो। जख्म हो चुके बहुत जगत जननी को, अब इस धरा की अग्नि को शांत और कुछ शीतल होने दो, शांत और कुछ शीतल होने दो। किया अपमान हर पग पर जीवन और जीवन प्रणेता का, किया अपमान हर क्षण। क्यों? हर एक चीज़ ना हम डाल देते हैं, अरे टाइम खराब चल रहा था, अरे किस्मत खराब है, अरे बारिश हो गई, अरे धूप है बहुत, गर्मी बहुत है। तो सब हम प्रणेता का या अपमान करते हैं, अपनी जीवन का अपमान करते हैं। किया अपमान हर पग पर जीवन और जीवन प्रणेता का, अब कुछ मान बिंदु के सम्मान को अंकित होने दो, मान बिंदु के सम्मान को अंकित होने दो। हुआ विस्मरण बहुत शक्ति का, हुआ विस्मरण खुद को अपनी शक्ति का, अब चैतन्य के फूल को माँ की गोद में खिलने दो, माँ की गोद में खिलने दो, माँ की गोद में खिलने दो। एक छोटी सी नज़्म, मुझे नहीं पता कि उसका क्या रूप है, लेकिन कुछ भाव है और अभिव्यक्ति है, आपके सामने रख रही हूँ। कभी सूखी कभी गीली मेरी आँखों की पलकें हैं, कभी सूखी कभी गीली मेरी आँखों की पलकें हैं। कभी कह जाती हैं बहुत कुछ ये, कभी खामोश रहती हैं, कोई पहचाने ना इनके ये राज हैं गहरे। कभी रातों की नींदों में खुली रहती हैं ये पलकें, कभी बिखरी कभी सिमटी मेरी आँखों की पलकें हैं। समीर जी तवज्जो चाहूँगी। तरन्नुम की बंदिशों पर अल्फाजों के पहरे हैं, न देखें ख्वाब ये कोई पुराने जख्म गहरे हैं। न चाहत है वफा की और जफा की ना तमन्ना है, न चाहत है वफा की और जफा की ना तमन्ना है, न उम्मीदें ना तदबीरें
आशिक हैं तो दर्दों की, कभी बिखरी कभी सिमटी मेरी आँखों की पलकें हैं। कहीं मिट जाने की जिद है, कहीं आतिश मोहब्बत की, कहीं बेबस सा बचपन है, कहीं आहट तबाही की। कोई महफिल में हंसता है, कहीं गम का फसाना है, किसी का ख्वाब बिकता है, कहीं बज़ में तराना है, किसी का ख्वाब बिकता है, कहीं बज़ में तराना है। तसव्वुर में दुआओं की नियामत से बंदिशी ने तराशी है मेरी पलकें, कभी सिमटी कभी बिखरी मेरी आँखों की पलकें हैं।